ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਜੈਸਵਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਨਿਹਾਲ ਤੇ ਮੈਂ ਹੋਈ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਿਹਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸੰਗਤ ਲਾਈ ਤੇ ਮੇਰਾ ਘਰ ਨਿਹਾਲ, ਮੈਂ ਨਿਹਾਲ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਸੁਰਜੀਤ ਜੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਉਸੇ ਗੱਲ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੋਹਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨੂੰ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਕਰਤਾ, ਛੋਟਾ ਕਰਤਾ, ਘੱਟ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਫੈਲਾਇਆ। ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੈਸੀ ਮਾਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਲਈ ਜਿੰਨਾ ਕਰਨ, ਜਿੰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨ, ਉਹਨਾਂ ਘੱਟ ਹੈ। ਉਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸੀ, ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਦੀ ਰਕਸ਼ਾ ਲਈ ਉਹ ਆਏ। ਹੁਣ ਹਿੰਦੂ ਤੇ ਸਿੱਖ ਤੁਸੀਂ ਵੱਖਰੇ ਕਰ ਦਿਓਗੇ ਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਗੱਲ ਬਣਨੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਸਿੱਖ ਨੇ, ਸਿੱਖ ਸਨ। ਪਿਤਾ ਜੀ ਦੇ ਇੱਕ ਮਾਮੇ ਕੇਸਧਾਰੀ ਸਿੱਖ ਸਨ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਬਾਲ ਕੱਟਦੇ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਸਿੱਖ ਧਰਮ 'ਚ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਸੀ ਤੇ ਸੀਸਗੰਜ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਆਪਣੀ ਦਾਦੀ ਤੇ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂਦੀ ਸਨ। ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਪੰਡਤ ਸਨ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਨੂੰ ਜਿਹਨੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹਨੇ ਪਾਠ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਸੁਣਾਉਂਦੀ ਸੀ, ਪਿਤਾ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਸੀ, ਮਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਆਉਂਦੀ ਸੀ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵੱਖ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇਹ ਸਾਡੇ ਧਰਮ ਲਈ, ਧਰਮ ਮਤਲਬ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦਾ ਧਰਮ, ਜਿਹਦੇ ਲਈ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਵੀ ਦਿੱਤੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨਾਲ ਖਿਲਵਾੜ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਿਰਫ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਉਹ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਦੇ ਗੁਰੂ ਨੇ, ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਨੇ। ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਚਣਾ ਸੀ। ਉਹੀ ਗੱਲ ਜਿਵੇਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅੰਬੇਡਕਰ ਜੀ ਦੀ, ਤੇ ਅੰਬੇਡਕਰ ਜੀ ਨੂੰ ਸ਼ਡਿਊਲ ਕਾਸਟ ਸ਼ਡਿਊਲ ਟ੍ਰਾਈਬ ਦਾ ਗੁਰੂ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਸੰਵਿਧਾਨ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਬਾਕੀ ਇੰਟਲੈਕਚੁਅਲ ਬੈਠੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਟਲੈਕਚੁਅਲ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸੀ। ਇਕੋਨਮੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੇ। ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਕੱਦ ਛੋਟਾ ਕਰਤਾ ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਕਿ ਇਹ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਜਾਤੀ ਦਾ, ਇੱਕ ਕੌਮ ਦੇ ਛੋਟੇ ਗਰੁੱਪ ਦਾ ਨੇਤਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਘੱਟ ਕਰਤਾ, ਸਿਰਫ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਨੇਤਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮੇਰੇ ਲਈ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਲਈ ਵੀ, ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਲਈ ਉਹਨੇ ਹੀ ਪੂਜਨੀਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟੈਰਰਿਸਟ ਦਾ ਆਕਰਮਣ ਨੂੰ ਖਦੇੜਿਆ ਸੀ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਗਰਵਾਦੀ ਕੌਣ ਸੀ? ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਉਗਰਵਾਦੀ ਜਿੰਨੇ ਸਨ ਉਹ ਤੇ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆਏ ਹੋਏ, ਜਿੰਨੇ ਲੋਕੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਤੇ ਆਕਰਮਣ ਕਰਦੇ ਸਨ ਉਹ ਸਾਰੇ ਉਗਰਵਾਦੀ ਸਨ ਨਾ। ਹਰ ਘਰ 'ਚ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਫੋਟੋ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਹਰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇੰਨਾ ਛੋਟੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਵਿਖਾੜਤਾ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ 351ਵਾਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਉਤਸਵ ਮਨਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਕੌਮਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਟੈਰੋਰਿਜ਼ਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਟੈਰਰ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਟੈਰਰਿਸਟ ਇਹੀ ਸਨ। ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ ਹੁਣ ਆਈਸਿਸ ਤੇ ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਈ ਸੌ ਸਾਲ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖੀਆਂ ਨੇ। ਕਈ ਸੌ ਸਾਲ ਸਾਡੀ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਉਠਾ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਕਈ ਸੌ ਸਾਲ ਸਾਡੇ ਜਵਾਨ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਸੀ। ਕਈ ਲੋਕੀ ਸਿੱਖ ਬਣੇ, ਉਹਦੇ ਧਰਮ ਦੀ ਰਕਸ਼ਾ ਕਰਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਵੀ ਹੋਏ। ਸਾਰਾ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ। ਉਸ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਛੋਟਾ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਉਣਾ ਉਹਦਾ ਵਿਆਪਕ ਰੂਪ। ਭਾਈ ਮਤੀ ਦਾ ਚੌਂਕ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਚੌਂਕ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਉਹ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਪੋਲੀਟਿਕਸ, ਇਹਦੀ ਟਰਬਨ ਦਾ ਰੰਗ ਕੀ, ਉਹਦੀ ਟਰਬਨ ਦਾ ਰੰਗ ਕੀ, ਇਹ ਕਰਤਾ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਅਸੀਂ, ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਛੋਟਾ ਛੋਟਾ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜੀਵਨ ਹੀ ਗਿਆਨ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਫਿਲੋਸਫਰ, ਲੀਡਰ, ਯੋਧਾ,
वीर पंजाबी ते ऐसी प्रावधान वो भी वीर ही कहने ने ना ऐस करके प्रावधान काम सी पहना थी रक्षा करना सारे प्रावधान काम सी देश थी रक्षा करना सारे प्रावधान काम सी ऐस समाज थी रक्षा करना ऐस करके प्रावधान वो वीर कहने ने साड़ी भाषा वीर दी थी किसे नो भी मेरा वीर वीर जी आए ने वीर जी आए ने वीर जी गए वीर जी बैठे ने भाषा च वीर सी ओ वीर कितों आया जब सारे ही नट जाते मुसलमान फोर्सेस दे अगे तो कोई तो लड़ता होएगा ना ए रेजिस्टेंस का इतिहास है ए इतिहास है कि असी अपने जिन्हें कर्म ने पुराने प्राचीन उन्होंने खोना नहीं है उन्हें जिंदा रखना उन्हें जिंदा रखने लिए बहुत लोगों ने शहादत दी ए जाति की लड़ाई ए एक होर नवा स्यापा इन्होंने करता है गुरु जी ने तो कहा ना कि एक इंसान है बस कोई जाति नहीं निरूप निराकार तो लैके चंडी पाठ सब कुछ ओदे विच ही है शिव भक्ति सारिया लई है असि हुण उन्हों भी वक् वक् करके देखन लगे ने तो मैं लगता है कि इस जी नैरेटिव चल पई है इस नैरेटिव नूं असी खत्म करना है यही काम सारे तो वड्डा सिख संगत का काम होना है यह काम देश की सेवा लई सारे तो वड्डा काम होना है जदों तुसी लोकां दे सोचन का तरीका बदलते हो जदों लोकां नूं तुसी सही इतिहास दसते हो कि यह कौम का इतिहास है इस कौम के इस इतिहास लई यह यह कारण सन इस करके यह होया जिहड़े उल्टी गल करन उन्हां नूं बाहर कर दो जिहड़े उल्टी गल करन जिहड़े कारण कि ऐसे रंग की पग चाहिए है उसे रंग के काम चाहिए ने उही चलेगा यही चलेगा यह नहीं जी गुरु जी का यह आदेश नहीं सर गुरु जी का आदेश से जिन्हें लोग जुड़ सकते हैं सारे समाज में जोड़ो माई भागवत की गल कर रहे थे प्राजी तो मैं बहुत अच्छा लगे मैं क्या फेमिनिस्ट मूवमेंट नवा चलिया जी साढ़े इतिहास साढ़े संस्कृति औरतों कदे भी घट दृष्टि नाल देखिया ही नहीं माई भागो बनी तो एदा मतलब कुड़िया नू तलवार चलाना सिखांदे सन घोड़े ते चढ़ना सिखांदे सन जेड़ी एक औरत हो के गुरु जी की सेवा च उन्हां दी बॉडीगार्ड सी ते समझो किन्ने मर्दा नाल ज़्यादा ताकतवर औरत होनी है यह देश का इतिहास है यह इतिहास असी सिखांदे नहीं असी दसदे ही नहीं कि इस देश ने रानी झांसी पैदा की है उस टाइम जब अंग्रेजा का क्रूर व्यवहार इस देश से चल रहा सर माई भागो पैदा की जो इस्लामिक ताकत अपने मुकाम सन तो सारे मारन कट्टन खड़े सन तो गुरु की जी सेवादार जी उन्हों की रक्षा लिए भी खड़ी सी वह भी एक औरत सी यह देश का इतिहास है असं हूँ उ देश उ जगह पंजाब कुड़िया मार देंगे फीमेल फीटिसाइड सारे तो ज्यादा पंजाब च है जी सही शिक्षा सही दिशा सही दीक्षा होए ते एक काम गलत काम ना हो गुरु जी की भी भाषा जदों पढ़ो मेरा ख्याल एक कविता है मैं तुहाड़ी किताब जिहड़ी तुसी सुविनियर वंडिया उहदे च ही पढ़िया सी सिर्फ एक उहनां दी पोयम है जिहड़ी पंजाबी च है नहीं तो सारी दी सारी उन्हां दी लेखनी जिहड़ी है ओ ब्रिजवासी ब्रिज भाषा च है असीं करता जिहड़ा पंजाबी नहीं बोलता वो सिख ही नहीं हो सकता करता ना मैं मेरी गल सुनो असी उस ताकत का हिस्सा ने मैं अपने आप नूं कदे भी उस कुरीति का हिस्से तो वक नहीं मैं अगर सिस्टम च बैठी हाँ मैं आवाज लैके की कीता पंजाबी मेरी भाषा है मैं पंजाबी हाँ मैं पंजाबियां दी धी हाँ पंजाबियां च व्याही हाँ वो ठीक है लेकिन सिखी पंजाबियां तक सीमित नहीं है सिखी पंजाब तक भी सीमित नहीं है असी सीमित कर रहे ने मेरी प्रॉब्लम जेड़ी है मैं गुरु जी दे विचार नू सीमित नहीं करना चाहती मैं कहती हूँ गुरु जी का विचार पूरे देश का विचार है
हिंदुस्तान की रक्षा, टेररिज्म के खिलाफ आवाज, हर कुरीति के खिलाफ आवाज, सारे बोले सारे कास्ट सिस्टम के खिलाफ आवाज, कास्टिस राजनीति के खिलाफ आवाज, लोगों को धर्मांतरण करके किसी और धर्म च नहीं जाना पे, असी बैठे ने सिख बैठे ने सारे नु एक्सेप्ट करन ले, साडी ताकत है असी एक्सेप्ट कर सकते ने। और जेड़ा बंदा सिख हो गया वो सिख है, फिर उत्थे फिर जाति पंथ खत्म, और सारे गुरु दे सेवक ने एको घर जाके लंगर करना है, एको घर जाके सफाई करनी, एको घर जाके सेवा देनी। इन्ने उच्चे विचारां नूं मैनूं लगदा है किथे ना किथे सीमित करन दी कोशिश रही है, साडा सारियां दा फर्ज बनदा है उन्हूं फैलाउण दी, उन्हूं हर कार्ज गुरु जी दी फोटो होनी चाहिए, हर कार्ज हर कुड़ी नूं माई भागो दी स्टोरी पता होनी चाहिए, हर कुड़ी दी जिहड़ी एक आइडल होए वो माई भागो हो कि मैनूं इहो जिहा बनना है। सारे प्यो सोचन मारन तो पहला हाथ फाड़ लैन डॉक्टर का भी ते बाकियां का भी कि मैं माई पागो नूं जन्म दिता है, फीमेल फिटिसाइड नहीं होना चाहिए। साढ़े घर च किते भी डावरी सिस्टम नहीं होना, असी डावरी ले आए हैं। बोले सोनिहाल श्री अकाल। मैं एक मैं जदों पढ़ रही सी सारियां दी मैं माफ़ी चाहती हाँ, मैं किसी का नाम नहीं लिता, किसी ने जी आया नहीं किया, सारे मेरे इत्थे जिहड़ी भी संगत है सारे मेरे भैन भरा ने, चरणजीत सिंह जी, अरविंदर सिंह जी, दविंदर सिंह जी, दविंदर सिंह सहानी जी, विनाश जसवाल जी, सुदर्शन सरीन जी, जसपाल सिंह जी, मनचंदा जी, मोहिंदर सिंह जी, आरपी सिंह जी तो मेरा ख्याल चले गए ने, पीछे बैठे ने, दविंदर सिंह गुजराल जी, तो मेरे जिन्हें भैन भरा इतने ने, मैं पढ़ रही थी गुरु जी की बाणी, तो दो चीज़ा मेरे सामने आई, मैं लगे अज का जोड़ा माहौल है वो यह काम करने की जरूरत है। उन्होंने एक जगह क्या है कि भैरों को मैं शेर बनाऊँ, भैरों को मैं शेर बनाऊं, राजन के संग रंक लड़ाऊं, भूख गरीबन के को कहलाऊं, चिड़ियों से बाज तराऊं, 1,25,000 से एक लड़ाऊं, तबाई गोविंद सिंह नाम कहूं। मैं क्या इस तो वधिया कोई गल हो सकती है। बोले ए जेड़े टिमिड बंदे बैठे ने जेड़े जिन्हों की आवाज़ नहीं निकलती ऑपरेशन के खिलाफ, गलतियां के खिलाफ, समाज की बुराइयां के खिलाफ, उन्होंने सारिया शेर बनने की जरूरत है, सारी गलतियां के खिलाफ। असी नहीं करेंगे तो होर कौन करेगा, असी अगे आके असी चोरी चकारी करेंगे तो होर कोई फिर काम किवें करेगा। जेड़ी उन्होंने जिनी प्रतिज्ञा भी करवाइया सन वह सारी प्रतिज्ञा भी मैं कहती हाँ हरेक नूं अपने जीवन च लियाउण दी जरूरत है। वह प्रतिज्ञा कोई पूरी नहीं कर रहा अजकल के टाइम च। टर्बन बनन नाल सरदार नहीं होंगे, सरदार जिगरे नाल होंगे ने। टर्बन बनन का असी रिवाज करता, कड़ा पा लो, यह कोई फैशन शो नहीं है जी। गुरु जी की जिहड़ी वाणी है उन्होंने अपने जीवन च उतारो, ओह जे हिम्मत, ओह जे श्रद्धा, समाज सेवा, काम करन दी नीयत, चोरी चकारी के खिलाफ आवाज उठाने की हिम्मत, वह गुरु जी की वाणी है। अपने जीवन नु शुद्ध, खालस का मतलब शुद्ध, जीवन नु शुद्ध करन दी भी जरूरत है। जिनी बुराइयां आ गई ने उन्होंने एक एक करके खत्म करन दी भी जरूरत है, ता कोई खालसा कवाएगा। सिर्फ टर्बन बनने नाल किसी नूं मैं खालसा कहते मन नहीं रखती। राजन के संग रंक लड़ाऊं, जिहड़े बैठे ने अमीर अमीर उल्टे उल्टे काम करके, गरीब ताकत भी उन्होंने नाल लड़न की हिम्मत रख सकती है, सही रस्ता हो। भूख गरीबन को कहलाओ, गरीब ही अमीर हो जाता। मैं एक गल किसी तो कल परसों कर रही थी, ज
जिहड़े साउथ दिल्ली दे नॉर्थ दिल्ली दी ठीक ठाक लोकैलिटीज ने उत्थे तुसीं पानी बंद करता उत्थे बिजली कट करती उत्थे सड़कां तोड़तियां मैं क्या ए केड़ा तुसीं लोकतंत्र स्थापित कर रहे हो गरीब दा जीवन बेहतर करन दी लड़ाई है ना जिहड़े ठीक ठाक अपनी हिम्मत नाल पहुंचे ने उन्हां नूं बर्बाद करन दी लड़ाई ते नहीं हो सकती तुसीं उन्हां नूं बर्बाद कर रहे हो ए किहो जिही सरकार होएगी सरकार दा काम जिहड़ा ठीक है उन्हूं ठीक रहन दा जिहड़ा गरीब है उन्हूं उस लैवल ते उहदा लैवल वधाउण दा काम है इत्थे लैवल घट करके बराबरी करना चाहुंदे हो घट करके बराबरी नहीं होंदी बैटर करन नाल बराबरी करनी है 7,00,000 ते एक लड़ाओ नो मैटर किन्ने तुहाडे खिलाफ खड़े ने तुहाडी मन दी हिम्मत है श्रद्धा है ताकत है ते एक बंदा पूरी की पूरी जिहड़ी भी आंदी है उहदा बहाव पानी दा बहाव बदलन दी हिम्मत रखदा है कल्ला बंदा तबई गोविंद सिंह नाम का इन्हां ने ते अपने जीवन च करके दिखाता सानू हुण इन्हां दे जीवन तो असी सिख के की कारण लगे ने असी इन्हां दी आवाज़ नूं किवें अगे वधाउण लगे ने समाज सुधार लई की काम करन लगे ने खास तौर पर मेरे तीन बड़े वचन ने मेरे और इत्थे जिन्हें बैठे ने सारे तो मैं वचन लेना चाहती हूँ असी व्याहां च कोई भी दहेज दुहेज नहीं देंगे ना लेंगे लेना बंद कर देंगे तो देना भी बंद हो ही जाएगा कह के कुछ जानते ने बाहर जाके फिर ले लेंगे दहेज लेना बंद कर दे माई भागो की शक्ल थोड़े अगे आनी चाहिए है जो भी कुड़िया की शक्ल देखो फीमेल फीटस है कन्या भ्रूण हत्या नहीं करनी कन्या भ्रूण हत्या इस देश की रीति रिवाज चंडी जी का पाठ गुरु गोबिंद सिंह जी करते सन असी औरतों को दर्जा दिता है माई भागो उन्हों की सेवा च सन यह देश की संस्कृति रही है असी कुड़िया नूं मार खत्म करता नहीं करना कास्ट सिस्टम गुरु जी ने कास्ट सिस्टम नूं खत्म करन लई सारिआं नूं अपनाया असी फिर सिख बन के भी कास्ट सिस्टम विश्वास करदे ने खत्म करने कोई कास्ट नहीं होएगी कोई वक्रे गुरुद्वारे नहीं करने गुरुद्वारे सारिआं दे इक्को ने जिथे मर्जी जाओ गुरु दा घर सब दा घर यह वचन असी दे के चलेंगे तो मैनूं लगदा साडा जीवन भी सार्थक होएगा जिहड़ी लड़ाई गुरु जी ने अपने जीवन काल च अब तो उन्हां तो पहले उन्होंने गुरु तेग बहादुर जी ने बाकी सारिआं ने लड़ी उन्होंने अपने बच्चों की बलि इस दिन करके थोड़ा ही दित्ती सी उन्होंने समाज सुधार करन लई अपनी भी बलि ते बच्चों की भी बलि दित्ती असी उन्हूं सिरे लाइए जिहड़े काम उन्होंने सौंपे ने उन्हां नूं सिरे लाइए मैं सारिआं नूं जिन्हें भी आए ने जी आया वाहेगुरु जी का खालसा आवाज ठीक नहीं है एक बार सो निहाल।